चैनल एन के लक्ष्य पॉइंट में। तो बेल्ट्रॉन जो है आप लोग का एग्ज़ाम डेट जो रिलीज़ कर दिया है, जैसे कि आप सभी को पता होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग का टाइपिंग भी अच्छा चल रहा होगा। अगर अभी जो है बारिश का समय चल रहा है, इस समय लाइट का प्रॉब्लम रहता है, तो आप लोग के लिए सोचे कि मोबाइल पे ही आप लोग का टाइपिंग कैसे करना है अपने घर पे ही। तो आप लोग को प्ले स्टोर से एक टाइपिंग का सॉफ्टवेयर आप लोग का मिल जाएगा, जिसका नाम है टाइपिंग बाबा। इसको अगर आप लोग वहाँ से सिंपली आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से आप लोग टाइपिंग अपना कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं कि ऑलरेडी हमने इस ऐप को डाउनलोड कर के इसको ओपन भी किया है टाइपिंग मारने के लिए। तो आप लोग को यहाँ पे लाइव 10 मिनट आप लोग का टाइपिंग करके दिखाएंगे और आप लोग का यहाँ देख सकते हैं कि मंगल रेमिंगटन गिल पे आप लोग का बेल्ट्रॉन में मांगा है टाइपिंग। तो आप लोग इसी पर लगातार प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि आप लोग का हिंदी पे ही इस बार आप लोग का मेरिट बनने वाला है। किसी और के बहकावे में ना आए। इंग्लिश जो है आप लोग का उस पर ज़्यादा इस बार ध्यान कम ही दे, लेकिन फिर भी उसको भी ध्यान दीजिए आप लोग, क्योंकि ये भी अच्छा ही है कि आप लोग का दोनों टाइपिंग रहेगा तो और अच्छा ही रहेगा। तो आप लोग का सबसे पहले ज्वाइनिंग होगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि आप लोग का हिंदी में आप लोग का ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग का टाइपिंग स्पीड बढ़े। तो ज़्यादा हिंदी पे ही फोकस कीजिए। इंग्लिश आप लोग का लगभग 30 आप लोग को पास भी कर दीजिएगा तो और अच्छा ही है। तो चलिए हम यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इंग्लिश है और यहाँ मंगल रेमिंगटन गिल। तो मंगल रेमिंगटन गिल आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद में टाइपिंग टेस्ट जो है इस पर क्लिक करना है। टाइपिंग टेस्ट क्लिक करने के बाद में आप लोग देख सकते हैं यहाँ से टाइमिंग अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ से 10 मिनट टाइपिंग हम सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद यहाँ से लेसन जो दिया है, तो आप लोग यहाँ से लेसन कोई भी ले सकते हैं, जैसे कि हम ये लेसन ले लिए। उसके बाद में आप लोग को स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आप लोग के सामने देख सकते हैं कि ऊपर आप लोग स्पीड शो करेगा और टाइम शो करेगा। उसके बाद एक्यूरेसी शो कर रहा है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद में आप लोग को एक छोटा सा OTG की ज़रूरत पड़ेगा। आप लोग मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं। 30 रुपये का लगभग मिलेगा OTG, आप लोग कहीं से भी परचेज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब आप लोग का टाइपिंग 10 मिनट का मारेंगे यहाँ पे। तो आप लोग भी लंबा थोड़ा सा वीडियो होगा, फिर भी आप लोग देखिएगा और देख सकते हैं। तो चलिए अपना टाइपिंग स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग हिंदी में गलत हो जाए तो उसको सुधारने में आप लोग का टाइम जो है ज़्यादा लगेगा। तो आप लोग गलती हो जाए तो आप लोग जल्दी से आगे बढ़ जाने में ही भलाई है, क्योंकि आप लोग की स्पीड में भी कमी आ सकता है। जैसे कि देख सकते हैं कि हम सुधार रहे हैं, तो स्पीड थोड़ा सा कम हो जा रहा है। तो आप लोग ज़्यादा सुधारने की कोशिश न करें, आप लोग आगे बढ़ ले जाने में ही भलाई है। लेकिन एक्यूरेसी पे भी आप लोग को ध्यान देना है।
जो वर्ड आप लोग को नहीं आए टाइप करने तो उसको आप लोग कमेंट कर सकते हैं, उसको रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे हम। हालांकि आप लोग से बात करने में मेरा कुछ गलत भी हो जा रहा है। आप लोग का मिनिमम 25 टाइपिंग मांगा गया है, लेकिन आप लोग टारगेट में रखिए कि आप लोग का 30 प्लस ही आए, तब आप लोग उम्मीद कर सकते हैं कि जल्दी आप लोग का ज्वाइनिंग हो जाएगा। गलती अगर हो जाता है वर्ड तो उसको सुधारने में बहुत देख रहे हैं कि आप लोगों को यहाँ पे टाइम देना पड़ रहा है, तो इसको सुधार करने में टाइम तो जाएगा नहीं, तो गलती करने से आप लोग बचे, ये इसमें मेरा एक्सपीरियंस कह रहा है। देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोग का क्वेश्चन मार्क है, तो इसको अल्ट के साथ में आप लोग 063 आप लोग कर सकते हैं, तो आप लोग का क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। लास्ट टाइम में जब बचे आप लोग का, तो थोड़ा सा प्रयास कीजिएगा कि थोड़ा और फास्ट करें, क्योंकि आप लोग को ऊपर रहना है, तो कम से कम 35 प्लस कीजिएगा, तो आप लोग और सेफ रहिएगा। मेरा भी 35 से आसपास ही जाता है, लेकिन बट देखते हैं।
देख सकते हैं कि यहाँ पे टाइम समाप्त हो गया है, तो देख सकते हैं कि मेरा स्पीड जो है 32.88 WPM जो आया है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि बैक स्पेस हमने काफ़ी यूज़ किए हैं, 110 टाइम्स यहाँ दिखा रहा है। और एक्यूरेसी जो है 96% जो दिखा रहा है। तो आप लोग भी इस ऐप पे, मोबाइल पे आप लोग टाइपिंग मार सकते हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इससे अगर रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो मन में तो आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा, उसका रिप्लाई देने का हम पूरा कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं ऐसे ही एक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और अगला वीडियो में आप लोग के इंग्लिश टाइपिंग में मिलेंगे आप लोग का। और बेल्ट्रॉन का तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग ज़रूर जुड़िए। इसके बाद आप लोग का MCQ भी करा सकते हैं कुछ वीडियो में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।